3 दिन पहले ना मैंने ब्रोकली मंगा ली थी और सोचा रखे रखे खराब हो जाए, इससे पहले मैं कुछ मजेदार बना लूँ। तो मैंने बनाया स्टर फ्राई गार्लिक ब्रोकली। तो उसके लिए ना ब्रोकली को 5 मिनट गर्म पानी में छोड़ देना है, फिर तुरंत ऐड करेंगे ठंडा पानी में ताकि उसका कलर मेंटेन रहे। फिर एक पैन में गर्म करेंगे ऑयल बटर और उसमें डाल देंगे चॉप्ड गार्लिक। फिर उसमें ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स और डाल देंगे ब्रोकली। फिर उसे अच्छे से हाई फ्लेम पे पकाना है। देन ऐड करेंगे हम सॉल्ट एंड ब्लैक पेपर पाउडर। इस स्टेप पे अगर आपको सोया सॉस भी ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। एंड लास्ट में हम ऐड करेंगे क्रस्ट पीनट जो कि रोस्टेड थे। एंड दैट्स इट, हमारी स्टर्ड फ्राई गार्लिक ब्रोकली रेडी है। सो एंजॉय।